कल्लू पानी धीरे धीरे डालना। अबे साले ये तूने क्या कर दिया? मैंने बोला था धीरे धीरे डाल, अब ये ले मिट्टी खा तू। छगनी यार ये देख, ये पाउच तो फट ही नहीं रहा है। अबे साले तूने ये क्या कर दिया? देख मेरा मुंह का हाल। चलो इस टीवी को जल्दी से धो देता हूँ। अबे साले कल्लू तूने ये क्या कर दिया? ये ले छगन, मैं तेरे लिए नाश्ता लेकर आया हूँ। अबे साले कल्लू के बच्चे ये क्या कर दिया तूने? छगन ये तेरे बस की बात नहीं है, ला मुझे दे, मैं निकालता हूँ इसे। अबे साले ये क्या हो गया? आराम से थोड़ा और पीछे आने तो, आराम से। अबे